सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि कैसा ये लड़का बीच रास्ते में एक पेंटिंग बना रहा है, वो भी अपने सिर्फ एक कोयले और कुछ कलर्स की मदद से। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप भी इस पेंटिंग को देख सकें। लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस कर देना ताकि अगली बार से मैं जब भी ऐसी कोई ऑसम वीडियो अपलोड करूँ तो मैं उसका पता सबसे पहले चलता रहे। तो देखो यार, वीडियो की पेंटिंग कंप्लीट हो चुकी है जिसमें इस लड़के ने सांप बनाया है जो कि देखने में काफी रियल लग रही है। और ये इतनी रियल लग रही है कि आसपास के लोग शॉक हो गए। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना।